709 ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਦੋ ਬਈ ਸਿਰਫ ਕੱਲ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਪਰਸੋਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣਗੇ ਪਰਸੋਂ ਜਵਾਨ ਕਰ ਜਾਣਗੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ भी तो बाहर जान तो 10 दिन बाद ये पसंद आया और ये वाला यूसुफ सलाह दे दो बूट्स अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करते हैं आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। आज हम जा रहे हैं जी लाहौर। बड़े भाई की कॉल आई है बाहर से, उनकी शॉपिंग करने के लिए, उनकी चीज़ें खरीदेंगे लाहौर से जो उनको हमने बाहर भेजनी है। तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाहर आज खूब गर्मी है जी, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, अबव टू 40 टेम्परेचर है। ये हम जा रहे हैं लाहौर की तरफ। काला शाह काकू टोल प्लाजा। यहाँ पानी है रावी में, यहाँ काफ़ी भाई हम तो बड़े खुश हैं, रावी में पानी आया हुआ है। ये लाहौर का ब्रिज, बादशाही मस्जिद, ये मेरे दोस्त दिल भाई, ये शुएब भाई। ये देखें जी, क्या चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें साहब। क्या ही सीन है जी, देखें। शुएब भाई ये कौन सा ब्रिज है? ये जी बत्ती चौक का मशहूर ब्रिज है। ये तुर्की की तरफ से ग्रांट आई थी। अच्छा, क्योंकि एक दफ़ा तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान वो आए थे यहाँ मीनारे पाकिस्तान क्लियर नहीं थे करवा सके इदारे यहाँ की ट्रैफिक। तो बादशाही मस्जिद ये है जी मुगलों की बनाई हुई बादशाही मस्जिद। हाँ जी, मुगलिया दौर की है। हमने ये दाता साहब का दरबार, हज़रत उस्मान अली हजवेरी अल मरूफ दाता साहब। शेख भाई कौन सी जगह है? ये भाई शालनी चौक के पास है। हम आए जी नीला गुम्बद लाहौर। अदील भाई की गाड़ी के टायर चेंज करवाने लगे हैं। ये न्यू टायर तैयार हो रहे हैं, गाड़ी के चारों टायर। बुखारी टायर हाउस, ये लो जी गाड़ी के चारों टायर चेंज हो गए। गाड़ी के चारों टायर। लाहौर का फेमस माल रोड, क्या खूबसूरत सीन है जी ऊपर। लिबर्टी बूट्स, आरवेनो एंड बूट्स एंड तुर्किश
ये जनाब हमने ख़रीदा भाई के लिए शूज़ बूट्स आरवेनो से। ये हमने ख़रीदा जी शूज़ भाई के लिए बूट्स आरवेनो से। ये जी लाहौर में सूरज ग्रूब हो रहा है। ये है जी बीजिंग अंडरपास। ये बीजिंग नाम क्यों रखा था? ये चाइना पाक चाइना जो फ्रेंडशिप है ना उसको ज़्यादा ताकत देने की। हमने अपनी गाड़ी की है पार्क। अब हम यहाँ खड़े हैं बट स्वीट सिंस 1947 स्वीट्स एंड बेकर्स। इनके पास हमने ऑर्डर किया है पिज़्ज़ा का। पिज़्ज़ा अब हम लेंगे और खाएंगे। बट स्वीट का पिज़्ज़ा, वाह यमी, ज़बरदस्त। वो शुएब भाई जो है ना वो गए हैं कोल्ड ड्रिंक लेने, वो कोल्ड ड्रिंक लेके आ रहे हैं, फिर हम खाएंगे ये पिज़्ज़ा। वो आगे जी शुएब भाई कोल्ड ड्रिंक लेके, कोक, 2 कोक और एक 7 अप ले। ये है जी बट स्वीट वालों का पिज़्ज़ा। चेक करें जी, क्या ही कमाल का है, ज़बरदस्त। ये है जी ओरिजिनल ज़बरदस्त पिज़्ज़े की पहचान। उसमें ये देखिए बहुत ज़्यादा चीज़ डाली हुई है, चीज़ की जो है ना ये लेयर बन रही हैं। इससे पता चलता है कि पिज़्ज़ा बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार और बहुत अच्छी क्वालिटी का है पिज़्ज़ा। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। आज की वीडियो यहाँ करते हैं जी ख़त्म। नेक्स्ट वीडियो के लिए जी हमारे साथ जुड़े रहें। तो ओके जी, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट, बाय बाय।